आपके लिए आज का टारगेट है केक vs संतरा। आइए देखते हैं इसमें क्या निकलेगा। जिनको लगता है इसमें संतरा निकलेगा वो वीडियो को लाइक करके कमेंट में ए लिखें, और जिनको लगता है इसमें केक निकलेगा चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखें। आइए दोस्तों देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी तो आप सभी लोग लाइक एंड सब्सक्राइब करते हैं। देखते हैं आज माँ के लिए कौन लाइक एंड सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों ये तो केक था जिसका जवाब सही था। कमेंट